नमस्कार दर्शकों, जैसा कि आप देख रहे हैं मैं फ़िलहाल अभी बासुकीनाथ रेलवे स्टेशन में आया हूं और यहां का मैं सुविधा दिखलाता हूं। यहां के जो बोलबम आएंगे, जो भी यात्री आएंगे, आखिर यहां कैसा सुविधा मिलेगा उसको, आइए हमारे साथ आप बने रहिए। अगर आप बासुकीनाथ आते हैं, अगर आपको कहीं भी कोई सा प्रॉब्लम होता है, कहां कैसे हमको जाना है, मंदिर कैसे जाना है और रेलवे स्टेशन से आपको बस स्टैंड कैसे जाना है, तो आप इस सूचना जो है पर्यटक सूचना केंद्र आ सकते हैं और यहाँ पे सारा डिटेल आप ले सकते हैं। तो यहाँ के अभी लोग नहीं हैं, सूचना पदाधिकारी लोग नहीं हैं, आएंगे तो आपको यहाँ से सारा चीज़ जानकारी मिलेगा। जो भी यहाँ पे आते हैं, इस जगह पे आके आप सूचना प्राप्त कर सकते हैं।